जंगल में एक बंदर और एक कुत्ता अच्छे दोस्त थे। दोनों रोज साथ खेलते और खाना ढूंढते थे। एक दिन अचानक जंगल में आग लग गई। बंदर डर गया, लेकिन कुत्ते ने हिम्मत दिखाई। उसने बंदर का हाथ पकड़ा और दोनों नदी की ओर दौड़ पड़े। नदी पार करते ही दोनों सुरक्षित हो गए। बंदर बोला, सच्चा दोस्त वही होता है जो मुसीबत में साथ दे। लाइक और सब्सक्राइब करा।